everyone, assalamu alaikum. We are back with another workshop number 8, which is tree based regressions. So what is the most interesting thing today we are going to perform is in previous 4 to 7 workshops we performed regression with different techniques. In some we used regression, linear regression, we used polynomial regression, and we have also used support vector regressions, and some may have seen the difference between different regression performance. But today we are going to perform tree-based regression. Tree-based machine learning models are completely different from other machine learning models. They actually perform if-else scenario by itself. But of course, when we are going to build a generalized solution, we cannot write if-else by ourselves, because it's going to be more than 100,000 lines of code, and we cannot even generate everything by ourselves. So this is what machine learning does for ourselves, and why we have need of tree-based regressions, and what type of regressions, tree-based regressions, we are having in our machine learning scenario in scikit-learn as well. So basically, tree-based models are involved in both regressions and classifications. We're gonna revise the same algorithms in our classification as well, but with different things, where you will be learning a hyperparameter tuning and some more major thing, which should not be discussed right now. So yeah, every day you're gonna learn a new thing. Today we are learning a very major technique which has not been taught before, and it's not even similar to the previous one. Let me silent off my smartphone. Right. So let me back to the screen. I hope that my screen is already shared to you. So let me go back. Let me go to these slides. All right. So assume that we are having data in which we are seeing the effectiveness of the drugs. For example, that how much drug is required to make it effective to any sort of person. So for example, so this on x-axis we are measuring the drug or the dosage of the drug in milligrams, like from 0 to 40 in the binaries of 10. So this is our x-axis, and how much dose of drug is effective to any sort of person, we're gonna see that here. So we will place drug effectiveness to the y-scale. I'm not sharing this data set right now. I will do this on an easy data set, and we'll share this data set with you. You have to apply same code on the data set, and the results will be outstanding, outperforming. And you will see both regression, decision trees, and random forest both as well. And what is the difference between these both tree-based machine learning models? We'll study that later after understanding the concept of tree-based machine learning. All right. So just understand that, for example, if you are having any linear correlation between drug effectiveness and drug dosage, so it's absolute in our mind that we're going to perform linear regression on this type of data set, because the data set is gradually increasing in a linear correlation. And we don't, so in this scenario, linear regression and support vector regression are almost enough to perform this type of task. But what if we are having a different scenario? Because in this, we can see that when drug is increasing, the dosage of drug is increasing, the effectiveness of drug is also increasing. But let me move further. But what if we are not having this linear relationship? Because in this linear relationship, linear regression simply finds the equation of the regression line, because every line on the graph, every particular equation on the graph has some sort of line on that graph, or you can say every line on the graph has some sort of equation of it. So regression just outvalues the nearby equation of all predicted values or all the data set, and it just told you that at how much dosage drug will be effective. But this is very good when we are having any particular linear correlation. But if you are not having any correlation like this, if you see this data, we can understand that when the dosage of drug is less than 10, we are not having any sort of high performance, as you can see here. So, but when we see that from 10 to 30, we are having very high amount of drug effectiveness. Sorry, 10 to 25, we are having very high amount of drug effectiveness, but from 25 to 30,
it's again decreasing, and the more amount of drug is not actually effective at all. So let's see that if we try to fit this data set into a linear regression and support vector regression, which are usually good for linear correlation, so our model, our machine learning model cannot fit this type of data. It would always be confused. We also will having very huge amount of residuals and a huge amount of mean squared error as well. So of course we can see at any amount of x axis, at any amount of magnitude of x, we cannot predict the right value of y. All right. So going further, even though we observe in the data that this is presenting as 100% on just giving the value of 20, if we were performing linear regression, so it won't be giving us 100%. It will be giving us like 45% or something around 45. So all right. So if you move more further, this is why we have another option for tree-based regression or tree-based machine learning models. What does it perform? It just dive deeper in the data and perform like, if in this range we are having this sort of effectiveness, in this range we are having this sort of effectiveness, in this range we are having less. For example, if you see that it's like creating a flow of if else, flow chart of if else, and it's like making some decisions that if dosage is less than 14.5, then effectiveness should be 4.2, but otherwise if dosage is greater than 29, then effective should be 2.5. if it's greater than 23.5, so it should be 52.8, or if not, so this kind of like no and yes, and you can scale up to the multiple trees. There are so many estimators in our data set. Our data set is not such a short amount of data set, so there are so many estimators involved, especially in random forest and decision tree itself, a single tree. So this is how it performs machine learning on this type of data set. Usually in the real world market, when data scientists are performing machine learning onto a data set to see the relationship between the best features, so we have seen that industries that usually support vector machine and random forest and begging are the most important machine learning algorithm, which outperforms the all other algorithms. But this is actually valid in the classification, because in regression we usually don't have such type of data. But if you are having such type of data, then of course we are going to perform decision tree or random forest, or but it depends on the data. Decision tree is good for a small amount of data, and random forest is good for a huge amount of data. And why they are having this type of pros and cons, so we'll see that when we perform our lab today. All right. So in a regression tree, each leaf represents a numeric value. When we are performing classification, each leaf represents a a binary value like 0 and 1, like true or false. But in regression, it always represents a numerical value, which is always a probability. It's like kitni x ke upar kitni y ki value aa sakti hai is specific range mein, then it gonna donate it like in that condition as if else. Agar else aa raha hai to fir mazid tree pata chala jayega, fir agar mazid else aa raha hai to mazid tree pata chala jayega. So we already know how if else usually perform in the code, but how machine learning is taking it if else technique to perform machine learning, you cannot always say that if else will be effective to all types of technique, but random forest is the one which is having this type of technique to perform the machine learning on any type of data set which is having very rare type of correlation. So with this regression tree, we start by asking if the dosage is less than 14.5. as I've already told you, if you are having dosage less than 14.5, so yes, so we are having drug effectiveness of about 4.2% is what we have seen in the 6 observations so far. And if so, the tree used the, and it goes to the end, and then we are seeing that here that if dosage is greater than 23.5%, so then we are going to have around 52.8% effectiveness. Now many people have questions that in this scenario, are we having any sort of residuals? Yes, we are having residuals. Just see on the data, what are residuals? The distance between the estimated value and predicted value. If you see here that
like this is a predicted value. The black bar is representing predicted value, but some actual values are above that value and some values are down that on that value. So on that type of scenario, we usually have residuals. Otherwise, if we are having very low amount of data, then we are not having a huge amount of residual at all. All right, going further, this is about that in this type of range or x-axis, we are having 100% effectiveness on drug. So as you have seen, that when your linear regression model is struggling, when your support vector or polynomial model is struggling hard to perform regression, so then we have an opportunity to perform decision tree and random forest regressions on those type of data sets, because there are so many cases. For example, a plane cannot fly when the temperature is less than minus 70 or minus 60 on the ground. It takes more time in taking off because wings start freezing and there are so many factors involved. So it takes some time in getting high and increase its speed. So then in that scenario, we need huge amount of runway, especially in Nepal and China, where we are having very mountainous areas. So there are so many airports which are having runways more than 5 kilometers long, and usually planes take so much time to take off. And in the same scenario, but if you are having a temperature more than 40 degrees Celsius, runways usually require more distance when the temperature is hotter, because the plane itself is creating a very hot air, and when hot air is mixing with the hot air, the density increases, and plane sometimes is not having a huge lift to take off in a certain amount of runway. As you already seen that in many areas where we are having 50 degrees Celsius as a normal temperature or 45 degrees Celsius in a normal temperature, especially in Middle East or Gulf countries like UAE, Saudi Arabia and Qatar. So their airports are very large as compared to ones built in, their runways are very large as compared to which are built in London, America and so on. Even though in Karachi, there sometimes temperature increases so fast that they have to cancel out, they have to postpone the flights, because now what I'm trying to say that flight operations cannot be sustainable and in all types of temperature variations. They are only operable in certain amount of temperature, like from minus 30 to 40 degree to 45 degrees Celsius properly on a runway. If you are having a huge runway, then of course it's not a very big problem for you. So have you seen here that in very low amount of scale, also we are not able to operate our flights, and with high amount of temperature, we are also not able to operate our flights. But in the between amount of temperature, we can operate our flight easily, and on different temperature, our plane is going to perform in a very different way, because every different temperature is making a difference in the air density, and air density is always important when it comes to a plane to take off. Okay, I just took all you guys to the physics side, sorry for that, but yeah, that's important to make you understand. So since ECDS corresponds to average duct effectiveness in a different cluster of observations, so or at this point you might be thinking the regression tree is cool, but I can also predict drug effectiveness just by looking at the graph. Yeah, that's a very rare question. When I was first teaching machine learning to my very private students, so they asked me like, I can easily predict that if there is some sort of range, I can identify by myself that I should program if else for this kind of range, and then I can program by hard code by this kind of range. And this is not very hard for human to identify this data set. We can usually look at just data and create hardcore programming for that. But when we are having more predictions, like multiple linear regressions, but if we are having multiple features which we are not performing today, we will perform in support vector classification. So it will not be very hectic for you today. If you are having like three features, age, sex, and drug effectiveness, it's always a consideration that
on different type of age, there might be a different drug effectiveness. Currently, I'm not showing you that real data, so you cannot identify that by looking at right now. So that's always an opinion in your mind, and that's always a necessary thing that male have some less immunity than female. Female have more immunity, but males have more muscular power than females. When we see the majority or you can say all around the graph, or the most majority thing we have seen so far in our data sets. So that plays a huge role in varying our effectiveness. So if you are having multiple columns and multiple features which are making our prediction for drug effectiveness, so then you cannot hard code every single thing for our estimators. Then you have to use p-based regression, which is creating everything by yourself. And today we are going to also visualize our tree-based model as well. So in a contrast, regression tree easily accommodates the additional predictors. Like if age is greater than 50, then it's 4% effectiveness. If dosage is greater than 29, then it's 20% effective. And sex is equal to female, then it's 100% effectiveness. If not, then 50% effectiveness. There are so many things. This is just for understanding. This is not a real representation of machine learning model. This is how a tree-based machine learning model actually performs. So now you fully understand the concept. Before moving further towards the code, I would like to ask that if you had understand the concept of tree-based regression, then we will move to the implementation of decision trees and random forest, and what is the huge difference in between decision trees and random forest algorithms. So all right, opening up the Q&A. If you are having any questions, so I can see here, let me see, there are already, I guess, some questions. All right. Okay. Ek dafa Urdu mein samjha de. All right. So I have taught this in English because of some foreign people. Today there are so many foreign people who are attending this workshop. Main ek dafa Urdu mein bhi samjha deta hu isko. So foreign people can just wait for 5 minutes. Let me explain it in Urdu. Okay, regression tree ke andar hum dekh rahe hote hain. एक थोड़ा और भी चला जाता हूँ. Why it's moving so slow? Right. So regression line के अंदर अगर हम देखें कि अगर हमारे पास एक linear relationship हो या linear correlation हो, हमारे पास अगर linear correlation हो तो तब हम ये देखते हैं कि हम अपने data set के अंदर linear regression apply कर सकते हैं. But what if we are not having any sort of linear relationship? अब यहाँ तो ये है कि अगर drug dosage बढ़ रही है तो drug effectiveness भी बढ़ रही है. और अगर हम prediction दें तो which is because directly proportional to the drug dosage, तो of course यहाँ पे हमारे पास एक linear correlation है, तो हम यहाँ पे अपना linear regression fit कर सकते हैं to this linear data set. But what if we are having this type of data set जिसके एक specified range में different effectiveness है? अगर हम low range में बात करें 0 to 10 के अंदर, वहाँ हमारे पास इफेक्टिवनेस तकरीबन कुछ 3 to 4% के बराबर है. अगर हम बात बिल्कुल जीरो नहीं है, इट्स लाइक 3 to 4%. अगर हम बात करें बिल्कुल एंड में आफ्टर 33%, तो वहाँ पे भी हमारे पास यही सेम सिनेरियो है. मतलब कम ड्रग लेने से और ज़्यादा ड्रग लेने से हमारे पास इफेक्टिवनेस नहीं चेंज होती. लेकिन अगर हम दरमियानी डोसेज ले रहे हैं, विच इज़ एब्सोल्युटली एसेंशियल, यूजली डॉक्टर कहता है कि भाई यही मकदार लो, ज़्यादा लोगे तो नुकसान होगा, फ़ायदा कोई नहीं होगा. और बहुत सारी ड्रग्स ऐसी भी हैं जो ना फायदा पहुँचा रही होती हैं ना नुकसान पहुँचा रही होती हैं. सो उस सिनेरियो के अंदर अगर हम स्पेसिफाइड रेंज देखें, सो वी आर हैविंग डिफरेंट सॉर्ट ऑफ इफेक्टिवनेस इन डिफरेंट सॉर्ट ऑफ रेंज. अचानक से 10 के बाद जैसे हम लोग पहुँचे तकरीबन 15-16 पे, तो हमारे पास 100% इफेक्टिवनेस आ गई. एंड देन इट मूव अप टू 23% और उसके बाद हमारी इफेक्टिवनेस गिरने लग गई. और जैसे 30% से 30 mg से हमारी ड्रग डोसेज ज़्यादा बढ़ गई, तो हमारी ड्रग इफेक्टिवनेस बिल्कुल ही कम हो गई लाइक बिफोर. सो दिस इज़ हाउ वी हैव दिस टाइम डेटा सेट. अब यहाँ पे अगर हम लीनियर रिग्रेशन फिट करना चाहें तो वो फिट नहीं हो सकता, बिकॉज
हमारे पास बहुत ज़्यादा एरर क्रिएट हो जाएंगे, हमारे पास रिजल्ट बहुत बड़े हो जाएंगे। तो अगर हम फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर 20 के ऊपर देखना चाहें कि कितनी इफेक्टिवनेस बन रही है, तो वो हमें दिखा रहा होगा 47% और या 46% जो भी बन रही है। बट इन रियल वर्ल्ड डेटा या इन द रियल रॉ डेटा सेट वी आर हैविंग 100% इफेक्टिवनेस टू दैट स्केल। तो हमारे पास 100% इफेक्टिवनेस है। तो मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे हमारे पास लीनियर रिग्रेशन या सपोर्ट वेक्टर रिग्रेशन इज एब्सोल्युटली गोइंग टू बी फेल्ड, बिकॉज दोज एल्गोरिथम्स आर क्रिएटिंग अ हाइपरप्लेन टू फिट द एंटायर डेटा सेट, और यहाँ पे हमारे पास हाइपरप्लेन से कोई फायदा नहीं हो रहा। यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट डेटा सेट होना चाहिए। टू ओवरकम दिस प्रॉब्लम वी हैव अनदर ऑप्शन विच इज रिग्रेशन ट्री, अनदर सॉर्ट ऑफ मशीन लर्निंग एल्गोरिथम विच इज यूजफुल इन बोथ रिग्रेशन एंड क्लासिफिकेशन। ट्री बेस्ड मॉडल्स आर वेरी आउट परफॉर्मिंग इन इंडस्ट्रीज, और इंडस्ट्रीज में यूजली क्या होता है खास होते हैं इन क्लासिफिकेशन स्पेसिफिकली, वहाँ पे डायरेक्ट SVM यूज किया जाता है। अगर डेटा सेट बहुत ज़्यादा अमाउंट के अंदर हो, SVM इज गुड फॉर फ्यू नंबर ऑफ फीचर, बट वेन यू आर हैविंग मल्टीपल अमाउंट ऑफ फीचर्स, मल्टीपल ह्यूज नंबर ऑफ डेटा सेट, देन वी शुड हैव शुड परफॉर्म रैंडम फॉरेस्ट, एंड रैंडम फॉरेस्ट यूजली आउट परफॉर्म all other techniques in machine learning we have seen so far in industries. So ab wahan pe hamare paas bagging bhi hoti hai, boosting bhi hoti hai, jo ki hum baad mein dekhenge. To ye different ensembling techniques hain. Ab now what is ensemble? Ensemble is a group of different machine learning algorithms. Ensemble random forest khud ek ensemble ka ek part hai jo different decision tree develop kar raha hota hai. Decision tree itself an algorithm, aur random forest apne naam se zahir hota that forest is a combination of multiple trees. So that is why it lies under the ensemble, because ensembling is representing multiple machine learning models. So it is having multiple decision trees in the same algorithm. So that is why random forest. मतलब हमारे पास हर leaf कह रहे हैं इसको, okay? हमारे पास tree के अंदर हर leaf की जो values होंगी वो numerical value में होंगी। अगर for example क्वेश्चन कर रहे होते जो कि हम फ्यूचर में करेंगे, लेकिन उसमें आप लोगों को मैं एक नई चीज सिखाऊंगा इन दैट सिनेरियो। तो अगर हम क्लासिफिकेशन कर रहे होते तब हमारे पास वैल्यू होती 0 या 1, और इस तरीके से इफ एल्स आगे चलता चला जाता। बट इफ यू आर हैविंग दिस टाइप ऑफ सिनेरियो वेयर वी आर हैविंग कंटिन्यूस डेटा सेट, तो यहाँ हमारे पास सम सडन अमाउंट ऑफ डेटा होगा, लाइक प्रोबेबिलिटी होगी 4.2%, 2.45% एंड सो ऑन। सो हर स्टार्टिंग से लेके फॉर एग्जाम्पल अगर 14.5% से कम है तो डेटा सेट वो दे रहा होगा कि भाई 2 जो है 4.2% आपकी इफेक्टिवनेस है, जो कि इसने 6 ऑब्जर्वेशन को देख के ऑब्जर्व किया। बट अगर उसकी डोसेज 29% से भी ज़्यादा है तो वो और आगे चला जाएगा, 23.5% से भी ज़्यादा, मतलब 29% ज़्यादा है वो बोलेगा नहीं, सो वो इधर को आ जाएगा, 23.5% ज़्यादा बोलेगा हाँ। तो मतलब हमारे पास जो दिस अमाउंट ऑफ डाटा जो हमारे पास है हमारे डेटा सेट के अंदर वो 52.8% होगा, ऑलराइट। तो ये इस तरीके से एस्टिमेटर्स क्रिएट कर रहा होता है इफ एल्स के थ्रू। अगर लोगों का सवाल होता है कि इन छोटे से डेटा सेट के ऊपर हम खुद भी तो बना सकते हैं, मतलब हम खुद भी कर सकते हैं इफ एल्स जनरेट कर सकते हैं कि भाई इस स्पेसिफाइड रेंज के लिए इफ वी आर हैविंग दिस रेंज देन परफॉर्म दिस, इफ यू आर हैविंग दिस रेंज देन परफॉर्म दिस, देन इफ यू आर हैविंग अगेन दिस रेंज देन परफॉर्म दिस। If else हम खुद से आइडेंटिफाई कर लेंगे, बट वट विल यू डू इफ यू आर हैविंग मोर देन वन फीचर, यू आर हैविंग मल्टीपल कॉलम्स, आपके पास मल्टीपल फीचर्स हैं, मल्टीपल कॉलम्स हैं। अब ये आपके लिए इंटायरली इम्पॉसिबल होगा, इम्पॉसिबल तो नहीं कर सकते बट ड्राॅइंग ग्राफ इज़ वेरी डिफिकल्ट, आप नहीं कर सकते खुद से। तो फिर आप मशीन लर्निंग के ऊपर डालते हो जब आपके पास मल्टीपल फीचर्स होते हैं कि भाई अब चलो अब तुम करके 2 बजे अब तमाम इन फीचर को जनरेट कर लो, बिकॉज मेल और फीमेल की अपनी इम्यूनिटी सिस्टम पावर होती है और उस पर ड्रग इफेक्टिवनेस ऑफ कोर्स चेंज, उसकी ड्रग इफेक्टिवनेस की चेंजिंग ऑफ कोर्स पॉसिबल है। तो इस सिनेरियो को देखते हुए जब हमारे पास मल्टीपल फीचर्स होते हैं तब तो हमें लाजमी तौर पर रैंडम फॉरेस्ट या डिसीजन ट्री अप्लाई करना पड़ता है। डिसीजन ट्री इज गुड वेन वी आर हैविंग लो अमाउंट ऑफ डेटा, एंड रैंडम फॉरेस्ट इज गुड वेन वी आर हैविंग ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा, अ वेरी लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा जो इंडस्ट्री लेवल में यूजली यूज होता है।
Right, I was disconnected from the internet for 2 seconds. Not a big deal. So now I hope that you guys fully understand that you understand the concept, and let me see if you guys are having any sort of questions. So now we'll move to decision trees and random forest, and what are these algorithm and how we perform in Python, what type of implementation we are having in Python. So let's gear up. I hope one of my team members have already shared the GitHub files of these codes. If not, so don't worry, he will share within 1 minute or two. I have already shared GitHub files on Discord server, or you can simply navigate to my profile and get those source code. Okay, so let me stop sharing this and grab the browser window to the Teams view. Okay. All right. I hope you are able to see my screen again. It will be good if someone acknowledges me. Many guys said that please explain in Urdu, so I have already explained it in Urdu. Okay, sir. Someone asked, what's the difference between decision tree and random forest? So, मैं उर्दू में एक बात बता देता हूँ कि decision tree के अंदर random forest में हमारे पास यूँ समझ लें कि decision tree हमारे पास एक tree form कर रहा होता है, but random forest is forming multiple trees. Forest से ही आपको अंदाजा हो जाएगा कि forest means जंगल, और so of course the random forest is usually useful when we are having multiple features and when we are having huge amount of data set, but decision tree is not good when we are having so amount. Decision tree is always outperform in low amount of data set. All right, so anyways hum please yahan pe okay Discord link please main yahan pe ek minute share kar deta hu. If someone is still not having Discord link, so don't worry, I'll share it in chat of Teams. Please do not log out me. All right, just getting the link. Don't worry, just it will take 1 minute. All right. No limit. Generate a new link. Copying it. Okay, and just sharing it into Teams. Now, if you navigate to Q&A and find a tab published, you will see Discord link. And let me share source code file here as well, which I have already shared here. Just this file and sharing GitHub files as well. So it will be better if you join our Discord server, so you will be engaged with us. All right, let me close it because it creates a very weird sound when it rings. Oh right, so I hope that my screen is clearly visible. If it's not clearly visible, so please let me know. I'll try to make it clear. Yes, I'm lagging too much. I'm disabling my myself, my video. So let it be comprehensive for the streaming, the entire screen. All right. And we'll start it in 1 minute. Let me just look at my network.
So I just tried to fix my network, and now we'll back to our workshop. Okay, so if you want to access that presentation, you can access it from here. I have given the link. Just simply tap on this and you will navigate to that file, and I'll also upload this on GitHub link. It will simply download it. Okay, so never the problem. I have already told you about the trees and how it performs, and please let me know again if I'm again lagging. Okay, someone asked a very beautiful question that I didn't understand. In the dataset from 0 to 10, the drug effectiveness is less than from 11 to around 25, it's 100%. Yeah, as I given the example of a plane, usually logo is bas samajh mein nahi aati ke like kaise aisa ho sakta hai ki agar drug hum log drug dose badha rahe to uski effectiveness kam ho jaye, lekin aisa usually cases mein hota hai. For example, maine aap logo ke jahazon ki ek example di thi because I have a huge relationship with planes, so I'm giving that example. For example, when we are having a plane, ab hamare paas agar temperature bahut zyada kam ho, like less than -30 or less than -40, so usually planes take huge time to take off. Unko take off karne mein bahut time lagta hai kyunki wo drift produce wo lift produce nahi kar pate because air density bahut zyada low ho jati hai, aur jab air density bahut zyada low ho jati hai to usme of course zahir si baat hai usme drift produce karna बहुत मुश्किल हो जाता, मतलब सॉरी लिफ्ट प्रोड्यूस करना बहुत मुश्किल हो जाता है जहाज के लिए, एंड इट टेक्स ह्यूज टाइम इन टेकिंग ऑफ, इट टेक्स ह्यूज टाइम इन इंक्रीजिंग इट्स स्पीड. तो इसलिए अगर आपने देखा हो कि इन स्पेशली इन चाइना एंड नेपाल वेयर वी आर हैविंग वेरी हाई हाइट माउंटेन्स, इट्स इन वेरी माउंटेनियस एरियाज जहाँ बहुत ज़्यादा बर्फबारी हो रही होती है, तो वहाँ पर जो रनवे हमारे पास होते हैं वो यूजली 4 किलोमीटर या 5 किलोमीटर के होते हैं. Not like in Karachi 3 kilometers, not like in Islamabad 3 kilometers, because वहाँ पर इनको जहाज को बहुत टाइम चाहिए होता है टेक ऑफ करने के अंदर, उसमें भी वो पूरा का पूरा 4 किलोमीटर कंज्यूम कर जाते हैं. वेर एज इन कराची, इस्लामाबाद, इन लाहौर हमारे जहाज़ों को पूरा रनवे की रिक्वायरमेंट ही नहीं होती, वो 1.5 किलोमीटर ही में या 2 किलोमीटर में आराम से टेक ऑफ कर जाते हैं. बट वेन वी आर हैविंग अ ह्यूज अमाउंट ऑफ टेम्परेचर लाइक 50 डिग्री सेल्सियस, 45 डिग्री सेल्सियस, स्पेशली इन दुबई, सऊदी अरबिया, खतर, तो इन इलाकों में जिस तरीके से हमारे पास वी आर हैविंग ह्यूज अमाउंट ऑफ टेम्परेचर, सो देन वी हैव हैविंग अ लेस अमाउंट ऑफ परफॉर्मेंस इन आवर एयरक्राफ्ट. क्या होता है कि हमारे इसमें गर्मी बढ़ जाती है, व्हेन वी आर हैविंग ह्यूज अमाउंट ऑफ हीट तो लिफ्ट प्रोड्यूस नहीं हो पाता. व्हाई? बिकॉज व्हेन प्लेन स्टार्ट पुशिंग द ह्यूज अमाउंट ऑफ परफॉर्मेंस, मतलब बहुत तेजी से अगर वो भी ब्लो ऑफ कर रहा है तो परफॉर्मेंस वो नहीं रहती, बिकॉज डेंसिटी लेवल बहुत ज़्यादा हाई होता है एंड प्लेन कैन नॉट take off in a specified range of runway. So this scenario is actually suitable when we talk about random forest or decision tree, ki hamare paas kabhi bhi zaruri nahi hai ki ek linear hi ya polynomial hi relationship ho kisi bhi data set ke andar, because effectiveness plays a very huge role. Effectiveness ki jab baat aati hai to zaruri nahi hai ki wo hamesha ek linear relationship ke andar ho ya polynomial relationship ke andar ho. तो ये चीज़ थी, अगर अभी भी किसी के समझ में नहीं आया सो प्लीज़ पिंग मी राइट नाउ, आई एक्सप्लेन दैट अगेन. वी हैव ऑलरेडी कंज्यूम 37 मिनट्स ऑफ अ टाइम, सो आई विल ट्राई टू कीप इट शॉर्ट नाउ. ओके, आई थिंक नो वन इज हैविंग क्वेश्चन, सो लेट मी मूव अहेड. द ट्रीज इन सिंपल सीम्स टू बी डूइंग कंडीशन चेकिंग ऑफ येस एंड नो, सो या ओके, जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि अगर हम इफ एल्स खुद से भी जनरेट करने जाएं, सो यस वी कैन डू, बट फॉर अ स्मॉल डेटा सेट. बट इफ यू आर हैविंग अ ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा सेट, तब वहाँ पे रैंडम फॉरेस्ट और डिसीजन ट्री फेल हो जाते हैं. फॉर एग्जांपल, अगर आपके पास 1000-2000 वैल्यूज आ रही हैं और बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सिनेरियोज डेवलप हो रहे हैं, तब आप क्या कर रहे होंगे? आपका सबके लिए खुद से हार्ड कोड करके आप इफ एल्स कोडिंग कर रहे होंगे? ऑफकोर्स ये बात है, ऑब्वियस ये बात है कि नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा. आप खुद से डेवलप नहीं कर रहे होंगे, आप बल्कि क्या कर रहे होंगे, मशीन लर्निंग का मॉडल यूज कर रहे होंगे, विच इज बी डिवेलपिंग एस्टिमेटर्स. एस्टिमेटर मीन्स येस एंड नो फॉर यू. लेकिन अगर हमारे पास स्मॉल डेटा सेट भी है और उसमें हमारे पास मल्टीपल फीचर्स हैं, तब भी हमें एक प्रॉब्लम आएगी. व्हाई? व्हाट इज द प्रॉब्लम? बिकॉज हम मल्टीपल फीचर के साथ अगर इफेक्ट जनरेट करने लग जाएंगे तो वी विल बी हैविंग ह्यूज अमाउंट ऑफ एस्टिमेटर्स, और वो हार्ड कोड करना इज लाइक अ ह्यूज पेन
एंड वट एवर यू वॉन्ट. सो इसलिए हम फिर इसके लिए रैंडम फॉरेस्ट या रिसेंट ट्री जो कि ट्री बेस्ड मशीन लर्निंग मॉडल्स हैं हम वो यूज़ कर रहे होते हैं. ऑल राइट, सो टू परफॉर्म इट लिटल फास्टर आई एम चेंजिंग माई रन टाइप टू अ जी पी यू बिकॉज एट सम पॉइंट आई माइट नीड अ जी पी यू व्हेन प्रिंटिंग ग्राफ एंड लेट मी कनेक्ट इट. प्रेजेंटेशन अगर आप एक्सेस करना चाहें तो आप यहाँ से बिल्कुल एक्सेस कर सकते हैं. ओके, इट्स बीइंग कनेक्टेड. आफ्टर टू कनेक्ट आई विल इंपोर्ट लाइब्रेरीज. टुडे वी विल परफॉर्म एवरीथिंग. वी विल परफॉर्म विजुअलाइजेशन, वी विल परफॉर्म मेन स्क्वाड एरर एज वेल ताकि किसी की कोई कन्फ्यूजन पीछे रहेगी जो कि मैं टास्क देता रहा तो वो सब क्लियर हो जाए. और आज का टास्क तो ये होगा कि मैं आप लोगों को आज डिफरेंट डेटा सेट दूंगा, उस पर आप लोगों को रैंडम फॉरेस्ट रोटेशन ट्री अप्लाई करना होगा. Alright, just importing all the libraries. We are importing NumPy just for numerical array, Matplotlib for visualization, pandas for data input output, math library for of course square root we have to take in the while finding mean square error jo ki hum aage dekhenge, and train test plate to split our data, mean square error to find mean square error, and decision tree regular which is the most important function of today's workshop, function of the डे जो कि हमारा इट्स एक मशीन लर्निंग मॉडल है जो कि हम सेकेंड लाइब्रेरी से इंपोर्ट कर रहे हैं. ये इसका कोड है. आई होप इट्स क्लियरली विजिबल टू यू गाइस. सो हमने इसको रन करके सारी की सारी लाइब्रेरीज इंपोर्ट कर ली हैं. ऑलराइट, सो आई एम यूजिंग द सेम डेटा सेट जो कि हमने कल यूज़ करा जो कि आप मेरी गेटअप से भी एक्सेस कर सकते हैं. और लेट मी सी दैट इफ आई हैव कनेक्टेड माई ड्राइव. या मैंने इस डेटा सेट को ड्राइव में डाला हुआ है. सो आई विल जस्ट सिंपली import this data set into CSV file. Okay, always remember guys ke usually 20 second ka delay hota hai aapke Q&A mein aur mere alfazon mein, so must have patience. If you ask some any question you will see response of course after 20 seconds because video is first processed in my computer and then it's uploaded to the stream. All right, importing my data set. I'm importing my data set from this URL. This is my drive URL. You have it downloaded or upload it on your own drive link and then use it from your drive. Here I am just providing the location of my values. If you want to see what type of data set we are having, you can simply, for new people, if someone haven't attended workshop yesterday, so we are having this type of data set: position, level, salary. We have already you can say hot coded or label encoded these values into levels. ये वैल्यू पोजिशंस के हमने लेबल इंपोर्ट ऑलरेडी कर दिया है एज अ नेम ऑफ लेवल के. बिजनेस एनालिस्ट हमारे पास एज अ वन है क्योंकि जैसे जैसे हमारे पास पोजिशन बढ़ती जा रही है वैसे वैसे हमारे पास लेवल बढ़ता जा रहा है. सो इट्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू ईच अदर एंड सैलरीज आर ऑल्सो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल. मैं डिफरेंट सैलरीज देखूंगा इंटरनेट के ऊपर और वो आप लोगों से शेयर करूँगा. हो सकता है वो ड्रग इफेक्टिवनेस का ही दे दूँ या फिर एयरक्राफ्ट का दे दूँ तो उनके ऊपर आप इसको आजमाएं मॉडल्स को आफ्टर दिस वर्कशॉप और देखें कितनी परफॉर्मेंस आपको मिल रही है. सो जस्ट इनपुटिंग दिस डेटा सेट अगेन. यहाँ पे हम लोकेशन पास कर रहे हैं टू इनपुट द लेवल एंड यहाँ पे हम लोकेशन पास कर रहे हैं टू टू इनपुट द सैलरी. यहाँ पे हम वन पास कर रहे थे, यहाँ पे हम टू पास कर रहे हैं एंड देन री शेपिंग दिस डेटा सेट इन टू आर नंबर एरे बिकॉज आर मशीन लर्निंग मॉडल कैन ओनली अंडरस्टैंड NumPy arrays. They can only understand numerical data. They cannot understand the any type of list or tuples. Okay, so splitting the data set into training set and test set. As you already know, why we do this? Because ताकि हमें मालूम हो कि हमारा data set generalized बन भी रहा है या नहीं बन रहा. क्योंकि अगर generalized ही बन रहा होगा तो मतलब data बहुत ज़्यादा poor fit हो गया है और इसमें याद कर लिया टू परफॉर्म. यूजली डिसीजन ट्री और रैंडम फॉरेस्ट में ओवर फिटिंग बहुत रेयर सिनेरियोज में होती है लेकिन कभी ना कभी फिर भी हो जाती है. बहुत रेयर सिनेरियो लेकिन फिर भी हो जाती है. ओके, फीचर स्केलिंग. राइट नाउ वी आर स्केलिंग दिस फीचर्स टू मेक समराइज द वैल्यूज बिकॉज डिसीजन ट्री और रैंडम फॉरेस्ट बहुत ज़्यादा पावर ऑक्यूपाय करते हैं सिस्टम की. सो वी अगर डेटा सेट हमारा पास हमें डेटा सेट को स्केल करने की नीड ना भी हो सो यूजली स्केल इट स्टैंडर्ड स्केलिंग करते हैं स्टैंडर्डाइज करते हैं ताकि हमारे पास जो वैल्यूज मौजूद हैं वो काफ़ी कम होकर आ जाएँ. सो इट विल नॉट टेक ह्यूज टाइम इन परफॉर्मिंग डिसीजन ट्री और रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेशन. ऑलराइट, तो आई डोंट एक्सपेक्ट कि मुझे कोड समझाने की नीड लेकिन फिर भी मैं समझा देता हूँ. सो फ्रॉम एसक्यूएल डॉट ट्री प्रोसेसिंग
we are importing standard scalar function. Then standard scalar function is being defined into scx in this variable. Then s hum isi ka method use karenge fit transform, and in that method we are using x train. जो डेटा सेट हमने स्प्लिट किया था, अगर कोई नया बंदा आ जाए है उसको नहीं समझ में आ रहा, सो डोंट वरी, नहीं आएगा आप लोगों को समझ जब तक आप वर्कशॉप 5, 6, 7 अटेंड ना कर लें, लेकिन फिर भी साथ चलते रहें. आफ्टर दिस वर्कशॉप यू कैन सी प्रीवियस वीडियोस, एंड बिकॉज आज कुछ नए स्टूडेंट्स भी आए, सो देन यू विल अंडरस्टैंड व्हाट यू हैव टीच व्हाट यू हैव डन टुडे. ऑलराइट, सो यहाँ पे हमारे पास वो बता रहा है कि हमारे पास इसके अंदर एनडी एरे है, इसके अंदर भी हमारे पास लंबा एरे था, इसमें हमारे पास दो वैल्यूज होंगी, इसमें हमारे पास 8 वैल्यूज होंगी, तो हमारे टोटल डेटा सेट में 10 वैल्यूज थी, और हमने डिवाइड किया था उसको कि भाई टेस्ट साइज 20% डेटा रखना, तो 2 वैल्यूज टेस्ट साइज में आ जाएंगी और 8 वैल्यूज एक्स ट्रेन में आ जाएंगी. हमने सारे डेटा सेट को ट्रांसफॉर्म कर लिया, बाय ट्रेन को ट्रांसफॉर्म कर लिया. आई डोंट थिंक सो वाई टेस्ट को ट्रांसफॉर्म करने की नीड हो, क्योंकि वहाँ कहीं यूज नहीं होगा, लेकिन अगर आप चाहें तो बिल्कुल ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं. ऑलराइट, तो बल्कि कर लें तो ज़्यादा बेहतर है. लेट मी जस्ट मॉडिफाई दिस कोड. अब मैंने कोड यहाँ मॉडिफाई कर लिया, सो प्लीज अगर आप लोगों को करना हो तो गिटहब पे नहीं लिखा होगा, आप खुद से ही कर लें. ऑलराइट, नाउ वी हैव टू ट्रेन आवर मशीन लर्निंग मॉडल. टुडे आई एम नॉट टेकिंग नेम एज मॉडल डीटी, I am taking name as model DT. आप कोई भी नेम ले सकते हैं, कुछ लोग सी एल एफ भी रख लेते हैं, कुछ लोग रिग्रेसर भी रख लेते हैं, तो ये बिल्कुल आपकी मर्जी है, आप कोई सा भी नेम रख सकते हैं. अब इसके कुछ डिफॉल्ट पैरामीटर्स होते हैं जो कि फिट करने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हो, हमने जब एक्स और वाई पे फिट कर लिया, जो कि हमने बहुत गलत किया, हमें इसको एक्स ट्रेन पे और वाई ट्रेन पे फिट करना था. एक्स ट्रेन पे और वाई ट्रेन पे हमने फिट कर दिया. नाउ व्हाट इज रैंडम स्टेट डूइंग, रैंडम स्टेट हम पास कर रहे हैं कि भाई डेटा को बिल्कुल स्टार्टिंग टू एज बाय प्रॉपर व्यू में देखे, ये ना हो कि रैंडम डेटा को रैंडम ले रहा हो, इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हमारा डेटा कम होता है, सो विजुअली मार्क दिस रैंडम स्टेट इज इक्वल टू जीरो, बिकॉज अगर हम रैंडम स्टेट को 1 कर दें या 2 कर दें तो विजुअली हमारे पास एक्यूरेसी मॉडल की गिर जाती है. बाकी जितने भी पैरामीटर हैं वो हमारे पास वैसे डिफॉल्ट चल रहे हैं, and we neither need to turn this on because abhi hum itna advance hi ja rahe, today we are just learning basic concept of tree based, jab aage jaake hum advance jayenge to fir in tamam parameters se bhi hum jhelenge aur we will see everything in that. All right, so now we gonna perform visualization. Hamara machine learning ka model already train ho chuka hai. Yahan par agar kisi ko koi sawal hai to abhi pooch sakta hai. Okay, PDF file is accessible from the given link in the GitHub. Could you please share it again? Dobara bata dein. So, Rabia Imran, can you please tell me what to tell it again? Because I'm not having currently 2 monitors, so mujhe pata nahi chalta kis waqt aapne bola. Dobara bata dein. Aap kindly reply, so I will know ki aap kis cheez ko keh rahe hain. Dobara bata dein. Aur baki aap PDF file ko mere GitHub se access kar sakte hain. गिटहब से सिंपली आप जाएंगे और वहाँ पे मेरी नोटबुक खोलेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे विजिट हेयर, तो आपके पास वो डाउनलोड हो जाएगी, सो डोंट वरी. ऑलराइट, सो नाउ वी हैव ट्रेन्ड आवर मॉडल टू एक्स ट्रेन एंड वाई ट्रेन. नाउ वील सी इन बिलो इन ट्री विजुलाइजेशन. अब ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कोड है, लेकिन इसका बहुत बेहतरीन टेस्ट आपको मिलने वाला है कि ये करता क्या है. बेसिकली From sklearn we are importing tree. Now some people can say that we have already imported tree here, so no, we haven't imported tree, we have just imported decision tree regressor from tree. Yahan pe hame pura ka pura tree import kar liya. Hum chahte to sab plot tree bhi import kar sakte the. It's all up to us ke hum kis tarah usko deal karna chahe. So from sklearn we are importing tree function. Then we are using plt.figure. plt is from matplotlib. plt is representing matplotlib because we have imported matplotlib as plt, as you can see here. So yahan pe humne plt.figure mein kya mention kiya hai, figure size. Humne usko bola ki bhai figure size 15 by 10 ka ratio ke hisab se aapko rakhni hai, 15 by 10 aapko figure size rakhna hai.
और ट्री डॉट प्लॉट ट्री के अंदर हम क्या कर रहे हैं, जो कि sklearn की अपना फंक्शन है, sklearn की लाइब्रेरी का अपना फंक्शन है, हम उसमें पास कर रहे हैं मॉडल dt. व्हाट इज मॉडल dt? मॉडल dt इज बेसिकली द मॉडल वी हैव ट्रेन. वो पूरा का पूरा मॉडल ट्रेन अपने अंदर एज अ पैरामीटर इनपुट ले रहा है, और फील्ड के अंदर हम पास कर रहे हैं पैरामीटर ट्रू, कि जितने भी हमारे पास विजुलाइजेशन परफॉर्म हो वो डिफरेंट कलर्स के अंदर हो, डिफरेंट ह्यू रेंज के हिसाब से हो, ताकि हमें मालूम हो और किस ट्री के अंदर कितनी कितनी वेरियस हिसाब से डिफरेंशिएट करा है, वो सब हमारे पास मालूम हो जाएगा. अगर हम नीचे देखें तो उसने हमारे पास टेक्सचुअल डिटेल्स भी दिए कि कितने उसने हमारे पास इफेक्ट कंडीशन डिवेलप करी है और क्या क्या उसके मीन स्क्वायर्ड एरर्स डेवलप हो रहे हैं. ओके, समर आस्क व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन फिट ट्रांसफॉर्म एंड ट्रांसफॉर्म. इज इट नेसेसरी टू स्केल वाई वैल्यूज ऑलवेज व्हेन यू स्केल एक्स? ओके, ऑलराइट, आई विल आंसर दिस थिंग व्हेन वी विल परफॉर्मिंग प्रेडिक्शन. एंड अच्छा, बाकी जेक्स ने सवाल किया व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन फिट ट्रांसफॉर्म एंड ट्रांसफॉर्म. ऑल राइट, वेयर इज डेटा सेट? हाँ, गया यहाँ पर. मैं ट्रांसफॉर्म नहीं लिखना चाहता, थैंक्स फॉर पॉइंटिंग दिस आउट. यहाँ पर मैं फिट ट्रांसफॉर्म लिखना चाहता. ट्रांसफॉर्म इज परफॉर्मिंग अनदर थिंग. तो फिट ट्रांसफॉर्म इज एक्चुअली फिटिंग अ डेटा अकॉर्डिंग टू अर अप्रोप्रिएट मॉडल. सो वैसे इससे हमारे मॉडल में तो कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि मॉडल में तो हमने एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन पास किया है, लेकिन प्रेडिक्शन में अच्छा खासा फर्क पड़ जाता. थैंक्स फॉर टेलिंग दिस, जो भी है. आई डोंट नो योर नेम, योर एनोनिमस. ऑलराइट, सो वी आर परफॉर्मिंग ट्री विजुअलाइजेशन. सो दिस विल इन योर कंप्यूटर व्हेन इट विल कंज्यूमिंग योर सीपीयू, दिस माइट टेक सम मोर टाइम, मे बी अ मिनट और टू, अगर आप थोड़ा पुराना पीसी यूज करो, बिकॉज इट रिक्वायर्स सम हाई अमाउंट ऑफ कंप्यूटेशन पावर व्हाइल बिल्डिंग डिसीजन ट्रीज. सो एज यू कैन सी, वी हैव विजुअलाइज्ड आवर एंटायर मॉडल. लेट मी जूम आउट सो यू कैन ऑल व्यू दिस प्रॉपरली. अब यहाँ पर ये हमें बता रहा है, जब हमारे पास एक्स की वैल्यू इससे कम थी तो मैंने ये डिसीजन लिया, जब ये थी तो ये लिया, फिर ये थी तो ये लिया. तो वी आर हैविंग ऑल टाइप्स ऑफ वैल्यू, और किस में से कितने सैंपल्स इसने लिए अपने आप को ट्रेन करने के अंदर, वो भी बता रहा है, वैल्यूज भी बता रहा है, और मीन स्क्वायर एरर भी बता रहा है. इन सब चीज़ों में इसके हिसाब से मीन स्क्वायर एरर तो 0.0 ही आ रहा है, लेकिन मीन स्क्वायर एरर हम खुद से कैलकुलेट करेंगे, बिकॉज ये तो एक एक ब्रांच का मीन स्क्वायर बता रहा है. जब यही माइनर वैल्यूज जमा हो जाती हैं तो ये बहुत ज़्यादा बन जाती हैं, और फिर हम देखेंगे कि क्या मीन स्क्वायर एरर हमारे पास एक्चुअल आ रहा है. तो ये हमारे पास मशीन लर्निंग मॉडल की विजुलाइजेशन हो गई. इट्स प्रीटी गुड कि हम इसको देखें कि किस तरह विजुलाइज कर रहा हमारा डिस्टेंस ट्री का मॉडल इन रियल वर्ल्ड सिनेरियो. अगर हम यहाँ पे जस्ट सिंगल प्रेडिक्शन पास करें तो ये हमें प्रेडिक्शन दे रहा है, बट इट्स अ स्केल्ड प्रेडिक्शन, तो हमें इससे अंदाज़ा नहीं होगा कि एक्चुअल वैल्यू क्या आ रही है हमारे पास, बिकॉज 6.5 को उसने बहुत ज़्यादा स्केल डाउन कर दिया, तो ये 2.549 जो आ रही है स्केल्ड वाई वैल्यू आ रही है हमारे पास. तो अगर हमें देखना हो कि रिग्रेशन मॉडल MSE या मीन स्क्वायर्ड एरर जो हमारे पास मीन स्क्वायर्ड एरर जो है क्या बन रहा है, या आर स्क्वायर एरर हमारे पास जो मॉडल स्कोर है वो क्या बन रहा है, तो सिंपली व्हाट विल वी डू, विल विल जस्ट परफॉर्म दिस कोड. और इस कोड में हमारे पास क्या हो रहा है, वी आर जस्ट यूजिंग दिस फंक्शन मीन स्क्वायर्ड एरर एज वी हैव ऑलरेडी इम्पोर्टेड व्हाइल इम्पोर्टिंग लाइब्रेरीज. और इसके अंदर हम पास करेंगे वाई टेस्ट, देन विल पास मॉडल dt डॉट प्रिडिक्ट, देन विल पास x टेस्ट हियर. ऑलराइट, सो नाउ वी गॉट अ ह्यूज प्रॉब्लम. व्हाटएवर अदर प्रॉब्लम, नाउ अंडरस्टैंड दैट व्हाई आई हैवंट ट्रांसफॉर्म y टेस्ट. ऑलराइट, ऊपर जब मैंने y टेस्ट को ट्रांसफॉर्म कर दिया, वो हमने अपने लिए गलत काम किया, जो कि तभी हमने सर ट्रांसफॉर्म नहीं किया हुआ था, बिकॉज उसकी कोई नीड नहीं थी. अगर हम इसको ट्रांसफॉर्म कर देते हैं फॉर एन एग्जाम्पल, और इसको फिर ट्रांसफॉर्म कर देते हैं, फॉर एग्जाम्पल उसको ट्रांसफॉर्म ही रहने थे, तो ये हमारे डेटा सेल को बहुत ज़्यादा डाउन स्केल कर रहा है. और डाउन स्केल करने के बाद क्या हो रहा है कि वो वैल्यूज एक्चुअल डेटा सेट के साथ मैच नहीं कर रही. जब एक्चुअल डेटा सेट के साथ मैच नहीं करी तो हमारे पास एक्चुअल आर स्क्वायर वैल्यूज भी नहीं आ रही, और ना हमारे पास मीन स्क्वायर एरर बिल्कुल प्रॉपर आ रहा है. नाउ समवन आस्क्स दैट इज इट नेसेसरी टू स्केल वैल्यूज ऑलवेज वाई वैल्यूज ऑलवेज व्हेन वी स्केल एक्स. तो आपको जवाब मिल जाना चाहिए कि हम जब टेस्टिंग कर रहे होते हैं तो हम यूजुअली डाउन स्केलिंग से तो बिल्कुल अवॉइड कर रहे होते हैं,
बिकॉज अगर आपके पास इनपुट क्वेरी आ रही है, समवन प्रेडिक्टेड ऑन योर वेबसाइट कि मेरे पास ये सिम्टम्स हैं और तो बताया मुझे क्या बीमारी है, सो अगर आपका मशीन लर्निंग मॉडल एक न्यूमेरिकल वैल्यू रिप्रेजेंट कर रहा होगा तो समझ भी नहीं आएगी। जाहिर सी बात है आप उसको वही रॉ सिनेरियो दिखाओगे जो उसके समझ में आ सके, आप उसको ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में बता रहे होगे। दैट इज व्हाई वी वर नॉट फिट ट्रांसफॉर्मिंग, वी वर ट्रांसफॉर्मिंग द डेटा सेट। वो ट्रांसफॉर्मिंग जस्ट उसको एक न्यूमेरिकल अंडरस्टैंडिंग बना रही है मॉडल के लिए, बट इट्स नॉट डाउन स्केलिंग दैट दोज वैल्यूज। और वायर टेस्ट को हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, जस्ट वी आर यूजिंग वायर टेस्ट हेयर एज एन एक्चुअल वैल्यूज, बिकॉज यहाँ पर हम हमेशा एक्चुअल वैल्यूज पास करते हैं। मीन्स कट एरर में हमारा पास पहला जो पैरामीटर होगा उसमें हमारे एक्चुअल वैल्यूज जाएंगी वाई की, तो उसके बाद हमारे पास प्रिडिक्टेड वैल्यू जाएंगी हमारे पास, ठीक है। अब प्रिडिक्टेड वैल्यू कैसे आएंगी हमारे पास, सिंपली आप पूरा का पूरा एक्स टेस्ट का लिस्ट या एरर जो भी है पास कर दो इस फंक्शन के अंदर, तो वो वही पूरी की पूरी एरर रिटर्न करके हमारे पास वाई प्रिडिक्ट फॉर्म कर देगा। तो यहाँ पे हमारे पास यही फॉर्म हो रहा है, यहाँ पे हम उसी को स्क्वायर कर रहे हैं, क्या कहते हैं, जो हमारे पास रिग्रेशन मॉडल मीन स्क्वायर एरर आ रहा है हम उसी को स्क्वायर रूट कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास ये मीन स्क्वायर फॉर्मेट में आता है और ये बहुत ह्यूज अमाउंट में बन जाता है, तो उसको प्रिंट करने के लिए हम स्क्वायर रूट परफॉर्म कर रहे हैं ताकि वो वैल्यूज वापस कम हो जाए। एंड देन हम आर स्क्वायर वैल्यू प्रिंट कर रहे हैं यहाँ पे, जो कि बेसिकली मॉडल का स्कोर है। सो इफ यू सी दिस अगेन, आई डोंट नो वाई इट्स गिविंग मी सेम वैल्यूज, लेट मी कंट्रोल प्लस F9 दिस। अभी पूरी की पूरी शीट को दोबारा से चलाएगा, तो अगर हमारे पास वैल्यूज में कोई डिफरेंस आ रहा होगा, सो नाउ वी आर हैविंग सम सॉर्ट ऑफ मीन स्क्वायर एरर। पहले हमारे पास 0.6 आ रहा था, जो कि ऐसा यूजुअली इन रियल सिनेरियोस पॉसिबल बिल्कुल नहीं है कि हमारे पास ये सिनेरियो आए, लेकिन हमारे पास आर स्क्वायर वैल्यू बिल्कुल नेगेटिव में आ रही है। इफ यू रिमेंबर दिस वाई वी आर गेटिंग दिस आर स्क्वायर वैल्यू इन नेगेटिव, सो यू मस्ट अंडरस्टैंड दिस कि पॉजिटिव नेगेटिव से फर्क कुछ नहीं पड़ता। पॉजिटिव नेगेटिव से फर्क सिर्फ इतना पड़ता है कि अगर एक्चुअल वैल्यू से प्रेडिक्शन नीचे की तरफ आ रही होती है तो वो नेगेटिव स्केल पे होती है, अगर वो ऊपर की तरफ आ रही होती है तो पॉजिटिव स्केल पे होती है, मतलब 77% एक्यूरेसी पर काम कर रहा है। सो इफ वी जस्ट सिंपली विजुलाइज डेटा सेट, तो ये बिल्कुल स्ट्रेट जा रहा है। सो आई थिंक आई हैव नाउ लुक लुक इनटू दिस डेटा सेट कि मैंने कहाँ मिस्टेक करी है। आई हैव सर्टनली मेक सम सॉर्ट ऑफ मिस्टेक, अदरवाइज कभी भी ऐसी मिस्टेक परफॉर्म नहीं कर रहा होता। अब वो कहाँ मैंने मिस्टेक परफॉर्म करी आई हैव टू सी दैट, लेट मी सी, लेट मी सी। ओके, ऑल राइट ऑल राइट, सो नाउ हेयर वी हैव डिड अ मिस्टेक। यहाँ पे हमने एक्स पास किया एंड देन वी आर मेंशनिंग इट मॉडल डॉट प्रिडिक्ट, नो इट शुड नॉट परफॉर्म लाइक दिस, आई थिंक वैल्यूज बहुत ज़्यादा स्केल डाउन कर दी हमने। ऑल राइट जस्ट ओके, लेट्स सी अगर हम इस पूरे को कमेंट आउट कर दें तो क्या हमारे पास वैल्यूज आएंगी। राइट, तो ये मैंने पूरा का पूरा कमेंट कर दिया, दिस हाउ वी मेक इट कमेंट द इंटायर कॉर्पस ऑफ कोड, वाई इज नॉट गिविंग मी अ सिंगल स्ट्रिंग। लेट मी डू इट अगेन, एंड अगेन एज वेल, आई डोंट नो, जस्ट लीव दिस लाइक दिस। हम दोबारा रन करते हैं और उसको फॉर राइट नाउ हम रीड कर देते हैं। नाउ रीडन दिस इंटायर नोटबुक, आई डोंट थिंक सो, इट वॉज वर्किंग वेरी परफेक्ट, नाउ इट्स गिविंग मी एरर ना या। सो हम बहुत ज़्यादा ही अपनी वैल्यूज को स्केल डाउन कर रहे थे जिसकी वजह से हमें इश्यूज आ रहे थे, लेकिन अब हमारे पास एक इश्यू ये होगा क्योंकि हम अब चूंकि स्केल डाउन नहीं कर रहे, तो हम यहाँ पे देखेंगे कि हमने मॉडल के अंदर जो वैल्यूज पास किए हैं उस पर से हम एक्स टेस्ट और वाई टेस्ट हटा दें, बिकॉज रिसेंटली वैल्यूज को बहुत ज़्यादा डाउन स्केल करके उससे मैच नहीं कर पा रहा। तो अब आपने देख लिया कि हम हमारा डाटा हमारा रिक्वायरमेंट्स मीट नहीं कर पाया, तो नाउ वी विल जस्ट गिव हेयर एक्स टेस्ट सिंपली, सॉरी हमारा एक्स टेस्ट वाई टेस्ट एवरीथिंग ओके, हमने यहाँ पे कहीं ट्रांसफॉर्मेशन नहीं दी हुई। ऑल राइट, सो सही है, फिर ये ही सही है, यही हमारी विजुलाइजेशन है। सो दिस इज हाउ डिसीजन ट्री इज परफॉर्मिंग, हमारे पास एक जगह पे एरर प्रोड्यूस हो रहा है, बाकी सब वो बिल्कुल बेहतरीन किस्म का आउट परफॉर्म कर रहा है। अब डिसीजन ट्री के अंदर हमारे पास ऐसा सिनेरियो होता ही नहीं है कि वो मॉडल ओवरफिट हो रहा हो,
बिकॉज वो अपने हिसाब से देख रहा होता है. अब अगर वो ये सिनेरियो डेवलप कर रहा है तो मतलब ये उसका मैक्सिमम बेस्ट है कि यही सिनेरियो डेवलप होगा, इससे ऊपर इससे नीचे कुछ नहीं जा सकता. अब हमारे पास क्योंकि हमने वैल्यू स्केल डाउन नहीं कर रखी है और वैल्यूज बहुत कम की, तो अब हमारे पास एक्यूरेसी भी बढ़ गई है, तो मतलब हम स्केल डाउन करके अपने साथ एक बहुत बड़ी गलती कर रहे थे. हमें स्केल डाउन नहीं करनी चाहिए थी, हमारी एक्यूरेसी अब बढ़ गई है. सो इट्स अ ह्यूज ग्रेट लेसन फॉर मी एज वेल. जो डेटा साइंटिस्ट होते हैं उनके लिए तो ये एक डेली लाइफ पैनिक होता है इन देयर डेली बिजनेस लाइफ. अच्छा, अब किसी को कोई सवाल है तो प्लीज मुझसे पूछ ले. ओके, समवन इज सेइंग दैट पीडीएफ लिंक इज ब्रोकन ऑन योर गिटहब, प्लीज अपलोड इट अगेन. ऑल राइट, इफ इट्स ब्रोकन सो आई विल अपलोड दैट लेटर बिकॉज आई डोंट थिंक सो आई एम हैविंग दैट पीडीएफ राइट नाउ. ओके, आई एम हैविंग इट राइट नाउ, प्लीज लेट मी वेट, लेट मी अपलोड इट github.com. मैं सिंपली डिपॉजिटरी के अंदर अपलोड कर रहा हूँ, आप लोग वहाँ से एक्सेस कर ले. पता नहीं क्यों ब्रो को गूगल, आई डोंट नो. ओके, लेट मी जस्ट पुल दिस टू दिस. ये एक शुक्र है ड्रैग एंड ड्रॉप वाला डाल दिया, तो हम सिंगल फाइल डालनी हो तो कभी कमांड लाइन यूज नहीं करनी पड़ती. एंड हियर वी गो अगेन. सो विद इन अ फ्यू मिनट्स यू कैन एक्सेस माई access this file here. All right, तो यहाँ पर ये आ गई है treebasedregression.pdf. आप लोग उसको यहाँ से बिल्कुल access कर सकते हैं. All right, so we are at the end of tree based regression. So we'll now move to random forest regression. But before moving to random forest regression, I must say, if someone is having any type of question, please ask right now. बिकॉज रैंडम फॉरेस्ट बिल्कुल सेम ऐसे ही है, बस उसमें हमारे पास मल्टीपल ट्रीज डेवलप हो रहे होते हैं. सो बट वी मस्ट सी दैट अगेन, वी मस्ट सी दैट एज वेल, बिकॉज दोनों सेम है तो दोनों आज के दिन ही मैं कर रहा हूँ कवर. सो एनी क्वेश्चंस, सो यू कैन आस्क मी. किस समवन आस्क्ड व्हाट डज रैंडम स्टेट जीरो इंडिकेट्स. सो रैंडम स्टेट जीरो जस्ट सिंपली इंडिकेट्स दी, लेट मी गोट दैट कोड. सो दिस पैरामीटर इज डिफाइनिंग दैट हाउ मच वी आर रैंडमाइजिंग अ डेटा. हम जब मॉडल के पास डेटा जा रहा होता है, हम रैंडमाइजिंग नहीं कर रहे. अगर हम 0 पास करते हैं तो मतलब बिल्कुल रैंडमाइजिंग नहीं हो रही. जब हम 1 पास करते हैं तो मतलब रैंडमाइजिंग बिल्कुल हो रही है. तो हम 0 से भी पास कर रहे हैं बिकॉज वी आर नॉट हैविंग ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा. और यूजली हमारे पास अगर लेस देन 100 अमाउंट ऑफ डेटा होता है तो हम यूजली 0 ही पास करते हैं. दैट्स यू कैन से स्ट्रॉन्ग से रूल इन द वर्ल्ड ऑफ डेटा साइंस व्हेन वी आर यूजिंग डिसीजन ट्री. लेकिन जब हमारा डेटा सेट बहुत ज़्यादा होता है तो हम रैंडम इसको शफल कर सकते हैं वाइल ट्रेनिंग और मॉडल, तो हम रैंडम स्टेट इज इक्वल टू 1 भी कर सकते हैं. बट फॉर लोअर अमाउंट ऑफ डाटा लेट इट रिमेन रैंडम स्टेट इज इक्वल टू 0. ऑल राइट, एनी फर्दर क्वेश्चंस, एनी फर्दर क्वेश्चंस. All right, so people are saying that they don't have any further questions. So now I will move to random forest. To access the code of random forest, simply access my GitHub file. If you don't have anything, you just simply write my username as well onto the GitHub search bar and jump to my this type of repository which has name ml02hero. Then navigate to 8 workshop at decent in random forest, then open random forest code. And it will just take 1 minute or 2, and then it open code for you. I am just opening code on my Colab. All right, let's. Is par the last bhi toor pe main GPU connect kar lo because main to ek nahi 100 trees develop ho rahe honge. That's why it's more interesting. All right, so it's being connected. So as I have already mentioned that in random forest, okay, in random forest, but we are having multiple decision trees. For example, if you see this, so this is representing a data set in which we are having tree 1, tree 2, tree 3, tree 4.
and each tree is representing or maybe representing or same class or maybe representing different class as well. But as class is like affinity of patterns in a data set, or kuch bhi ho sakta hai, koi small amount of cluster bhi ho sakta hai, kuch bhi ho sakta hai, koi specific, because hum jab classification kar rahe the tab hamare paas class aa jati hai, jab hum classification nahi kar rahe the tab hamare paas usually class nahi hoti, hamare paas number of features hi hote hain us waqt. To lekin ye kyunki ye algorithm dono techniques pe bakhubi outperform karta hai. So that is why we use random forest usually in the first scenario. तो जो मेजर वोटिंग होती है वही दिखा रहा है ये भी, बस डिसीजन ट्री है, बस नाउ वी आर हैविंग मल्टीपल डिसीजन ट्री. अभी हमारे ऊपर होता है हम कितने डिसीजन ट्रीज डेवलप करें. ओके, ऑलराइट. व्हेन वी यूज डिसीजन ट्रीज बाय आवर सेल्फ एंड मल्टीपल टाइम देन वी हैव रिस्क ऑफ ओवरफिटिंग. जब हम एक डिसीजन ट्री यूज कर रहे हो किसी सिंगल छोटे से डाटा सेट के ऊपर, तो तब तो थोड़ा इशू नहीं है मल्टीपल डाटा सेट वाला, मल्टीपल डिसीजन ट्रीज. अब मल्टीपल डिसीजन ट्रीज कैसे यूज करते हैं वो आगे जाके हम पढ़ेंगे जब हम लोग मल्टीपल क्या कहते हैं मल्टीपल चीजें मल्टीपल मॉडल्स मशीन लर्निंग मॉडल्स को यूज कर रहे होंगे इन अ सेम नोटबुक इन अ सेम टेक्निक. तो उसको हम कंबाइन कर रहे होते हैं, जिसको हम बोलते हैं एनसेंबल, एंड एनसेंबल इज अ टेक्निक इन विच यू आर यूजिंग मल्टीपल मशीन लर्निंग प्रॉब्लम. रैंडम फॉरेस्ट इज इटसेल्फ एन एनसेंबल टेक्निक, बट इसमें क्या है, इसमें ये खुद से डिसीजन ट्रीज डेवलप करता है अपने एस्टिमेशन के मुताबिक, हमारी एस्टिमेशन के मुताबिक नहीं. दैट इज व्हाई रैंडम फॉरेस्ट हैज वेरी लेस अमाउंट ऑफ बीइंग ओवरफिट, एंड वी यूजुअली परफॉर्म रैंडम फॉरेस्ट व्हेन वी आर हैविंग हाई अमाउंट ऑफ डेटा. सो सेम हियर वी आर इम्पोर्टिंग दीज लाइब्रेरीज एज वी बट वी हैव इम्पोर्टेड इन प्रीवियस नोटबुक, जस्ट रनिंग दीज. Now importing the same data set. वहाँ पर हमने आई लोकेशन पास की थी, यहाँ पर हम लोग लेवल और सेल भी पास कर रहे हैं. हम दोनों तरीके से डेटा सेट पास कर सकते हैं. आई होप यू ऑलरेडी नो दैट इट्स अ वेरी बेसिक थिंग वी हैव कवर्ड इन आवर वेरी फर्स्ट वर्कशॉप. नाउ वी अगेन स्प्लिटिंग अ डेटा सेट. ओके, स्टैंडर्ड स्केलिंग क्या कर रहा था, डेटा सेट को वैल्यूज को बहुत ज़्यादा डाउन स्केल कर रहा था, लेकिन क्योंकि हमारा डेटा सेट अभी ज़्यादा मेजोरिटी में अवेलेबल नहीं है तो हमें फिलहाल इसकी ज़रूरत नहीं है. सो वी विल सिंपली डिलीट दिस, बिकॉज जब आप वैल्यूज को रिकवर करने जाएंगे तो उसके लिए फिर आपको डिफरेंट टेक्निक यूज करनी पड़ेगी, जो कि मैंने भी आप लोगों को पढ़ाई नहीं है और उसमें भी बहुत टाइम है. दैट इज व्हाई आई एम करंटली रिमूविंग स्टैंडर्ड स्केलिंग फ्रॉम दिस, बिकॉज व्हेन डिसीजन ट्री वॉज अनेबल टू आउट परफॉर्म द मॉडल व्हेन इट वॉज हैविंग स्टैंडर्ड स्केलिंग, सो हाउ कैन रैंडम फॉरेस्ट कैन परफॉर्म व्हेन वी आर यूजिंग स्टैंडर्ड स्केलिंग. सो नाउ वी आर नॉट यूजिंग स्टैंडर्डाइजेशन ऑन अ डेटा सेट. Now we have already split our data set into X train, X test, Y train, and Y test. We'll simply train our model. Random forest classifier, random forest regression. Okay, यहाँ पे भी हम random state 0 pass कर रहे हैं. ये I guess default 1 होती है. That's why we are forcefully passing it 0, कि वो values को randomly mix ना करे. Just simply जिस तरह values आ रहे हैं उसको उस तरीके से train कर दे. And now we are doing here mistake. जो कि हम अक्सर जल्दी के चक्कर में कर जाता हूँ. वी हैव टू पास हेयर एक्स ट्रेन एंड वाई ट्रेन टू मेक इट अ जनरलाइज सोल्यूशन, अदरवाइज हाउ कैन वी नो कि वो जनरलाइज बिल्ड हो भी रहा है या नहीं हो रहा. राइट, ये तो जस्ट एक दिखाने के लिए था. यू कैन ऑल्सो डिलीट दिस, कि डेटा सेट डॉट लेवल करने से भी आप डेटा सेट पूरा आप पूरा का पूरा कॉलम एक्सेस कर सकते हैं. तो जैसे कि यहाँ पर मैंने लेवल इस तरह लिखा हुआ, आप जस्ट डॉट लेवल कॉलम नेम करके देख सकते हैं. अनटिल आपके कॉलम नेम में कोई स्पेस ना हो तो आप इस तरह भी यूज कर सकते हैं. ऑलराइट, नाउ बिफोर विजुअलाइजेशन, यहाँ पे हमारे पास मल्टीपल डिसीजन ट्रीज होते हैं. तो मल्टीपल डिसीजन ट्रीज का क्या यहाँ पे नाम भी जाता है, उसका नाम भी जाता है एस्टिमेटर्स अंडरस्कोर. एस्टिमेटर्स के आगे एक अंडरस्कोर होता है. वो क्या डिफाइन कर रहा होता है कि हमारे पास एक रैंडम फॉरेस्ट में कितने डिसीजन ट्रीज डेवलप हो रहे हैं. याद रखें कि साइक्लोटेन की जो लेटेस्ट लाइब्रेरी चल रही है आजकल, उसमें रैंडम फॉरेस्ट के अंदर डिफॉल्ट नंबर ऑफ एस्टिमेटेड इज ऑलवेज 100. अगर आप यहाँ पे नंबर ऑफ एस्टिमेटेड पास नहीं कर रहे तो उसके नंबर ऑफ एस्टिमेटेड बाय डिफॉल्ट, अगर आप देखना चाहें यहाँ पर आप देख सकते हैं एन एस्टिमेटेड इज इक्वल टू 100, जो कि इसकी डिफॉल्ट वैल्यू आ रही है कमांड के अंदर, जो कि 100 है. आप चाहे उसको चेंज करके 1000 भी कर सकते हैं, 10 भी कर सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन योर एक्यूरेसी, कि आपकी एक्यूरेसी क्या आ रही है.
बस याद रखें कि इनको ज़्यादा बढ़ाने कम करने से आपका मॉडल ओवरफिट ज़रूर हो सकता है वहाँ पे जाके। तो वहाँ पे आपको खुद का कसूर होगा कि आप मॉडल को ओवरफिट करें, वहाँ बेचारे रैंडम पर कोई कसूर नहीं होगा। तो हमें ये मालूम करना ज़रूरी होता है कि हमारे मॉडल में कितने एस्टिमेटर यूज़ हैं। तो हम अपनी कंफर्मेशन के लिए यहाँ पर हमने यूज़ कर लिया कि हमारे पास 100 लेंथ है, तो अब हमें 100 एस्टिमेटर्स डिफरेंटली प्रिंट करना है। रैंडम फॉरेस्ट कभी भी ऐसा नहीं होता कि वो सारे के सारे डायग्राम एक साथ प्रिंट कर देगा, वो अपनी हर ट्री की डायग्राम अलग डेवलप करता है। तो हर ट्री की डायग्राम अगर वो अलग डेवलप कर रहा है, आई होप माय स्क्रीन इज क्लियर। तो यहाँ पे हम लूप लगाएंगे 0 से लेकर 100 तक का, वेयर 100 इज एक्सक्लूसिव एंड 0 इज इंक्लूसिव। ऑलराइट, 0 इंक्लूड हो रहा है और 100 एक्सक्लूड हो रहा है। 0 से लेकर 99 तक वो जाएगा और 0 से लेकर 99 तक वो तमाम डिसीजन ट्रीज प्रिंट कर देगा, बिकॉज इन अ रैंडम फॉरेस्ट वी आर हैविंग मल्टीपल डिसीजन ट्रीज। तो यहाँ पे हमने प्रीवियस नोटबुक में हमने सिर्फ मॉडल डीटी लिखकर प्रिंट कर दिया था, लेकिन यहाँ पे हम मॉडल आरएफ लिखकर, क्योंकि हमारे मॉडल का नाम मॉडल आरएफ है, मॉडल आरएफ लिख के हम यहाँ पे एस्टिमेटर्स अंडरस्कोर भी डालेंगे और साथ में हम यहाँ पास करेंगे आई। व्हाट इज आई? इन ईच वैल्यू ऑफ आई, आई इज बीइंग चेंज्ड, और हमारे पास डिफरेंट वैल्यूज ऑफ ट्रीज आ रही हैं, मतलब वो ट्रीज का नंबर चेंज करता जाएगा और हमारे पास डिफरेंट ट्रीज की फिगर्स जो है हमारे पास प्लॉट होती चली जाएंगी, शो होती चली जाएंगी। सो दिस इज अ वेरी यूनिक एंड स्मॉल अमाउंट ऑफ कोड जो कि हमने डिसेंट ट्री में भी करा, बस यहाँ पे हम एक लूप की ना डाल रहे हैं क्योंकि हमें मल्टीपल डिसेंट ट्रीज प्रिंट करना है। नाउ दिस विल टेक सम टाइम इन कोलैब एज़ वेल, इवन इफ इट्स इन जीपीयू। सो लेट्स सी, इट विल टेक जस्ट 10 to 20 seconds। विल रन दिस अगेन। ऑल राइट, सो ये मैं रन टाइम वार्निंग जनरेट कर रहा है दैट वी आर हैविंग मोर देन 20 फिगर्स विच हैज़ बीन ओपन। ऑफकोर्स हमारे पास तकरीबन पूरी 100 फिगर्स अभी ओपन होंगी जो कि अभी तक रन हो रहा है, और ये फिगर्स हमारे पास शो होती जा रही है। पूरा का पूरा उसने सारे के सारे एस्टिमेटर्स दे लिए हैं, फिगर्स वो जनरेट कर रहा है, शो कर रहा है हमको, और जब तक ये शो होता रहेगा तब तक हम ऐसे ही इसको इंतजार करते रहेंगे। लेट्स सी कि कितनी फिगर्स ये जनरेट करता है। करेगा तो खैर ऑब्वियसली बात है पूरी की पूरी 100। मेन वाले समय इज हैविंग क्वेश्चन यू कैन आस्क। ऑलराइट, देखें पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप सिंपली यहाँ जाएं, और जैसे कि मैंने बोला इस पीडीएफ को खोलें और यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आता है, इसको डाउनलोड पर क्लिक कर दें, आपकी पीडीएफ आराम से डाउनलोड हो जाएगी। जैसे मेरे पास डाउनलोड हो गई है तो आप लोगों के पास भी आराम से डाउनलोड हो जाएगी सेम रिपोजिटरी। और इसी तरीके से आपके मैंने जब फर्स्ट वर्कशॉप अटेंड की थी मशीन लर्निंग की, तो वहाँ पर भी पीडीएफ ही थी, कोई नोटबुक नहीं थी, तो वहाँ पर भी आप इस तरह इसको डाउनलोड आराम से कर सकते हैं और व्यू भी कर सकते हैं रियल टाइम, सो इट वॉन्ट बी अ प्रॉब्लम। ओके, अनदर क्वेश्चन वॉज, ओके, व्हाट डज रैंडम स्टेट इज इक्वल टू 0 इंडिकेट्स? ओके, तो व्हाट डज रैंडम स्टेट इज इक्वल टू 0 इंडिकेट्स? ऑल राइट, सो वेयर इज माई शेट विंडो? ऑल राइट, सो मैंने पहले ही बताया कि रैंडम स्टेट हम इसलिए पास करा रहे होते हैं इज इक्वल टू 0 करके, कि वो डेटा हम रैंडमली इनपुट नहीं ले रहे होते हैं वाइल ट्रेनिंग आवर मॉडल। वी आर जस्ट, तब 0 का मतलब है फॉल्स, लाइक वी आर पासिंग अ 0 वैल्यू एज फॉल्स वैल्यू, कि भाई हाँ हमें रैंडमली डाटा रैंडम स्टेट के अंदर मॉडल को ट्रेन नहीं करना। जब अगर हम 1 पास कर रहे होते तो मतलब हम लोग अपने मॉडल को रैंडम स्टेट में ट्रेन कर रहे होते हैं। अब जब हमारे पास डाटा ही इतना कम है, उसको रैंडम कस्टमाइज करने की ज़रूरत क्या है? दैट इज वाई वी हैव राइट हियर रैंडम स्टेट इज इक्वल टू 0। देर आर सम मोर थिंग्स रिलेटेड टू दिस रैंडम स्टेट के, और भी ज़्यादा चीज़ें हैं जो रिलेटेड हैं, लेकिन वो आप लोगों के अभी समझने का फ़ायदा नहीं, क्योंकि अभी हम रिग्रेशन परफॉर्म कर रहे हैं। जब हम क्लासिफिकेशन परफॉर्म करेंगे तो हम लोग बहुत सारे पैरामीटर्स को यहाँ पे देखेंगे, क्योंकि तब यही मॉडल बहुत ज़्यादा इनडेप्थ में जाकर देखना पड़ेगा, बिकॉज क्लासिफिकेशन में ये मॉडल इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। रिग्रेशन तो इतनी मार्केट में अभी यूज़ नहीं होती ना, तो ऐसा कोई डाटा सेट होता है तो, लेकिन इसलिए सब डिटेल में समझाया गया ताकि आपको इंडस्ट्री में जाके ये ना हो कि यार हमने सही से नहीं पढ़ा। ऑल राइट, बिकॉज देर आर सो मेनी ऑनलाइन कोर्सेज यू साइन अप डेली, बट यू कैन नॉट ऑलवेज रिमेन मोटिवेटेड इन ऑल सॉर्ट ऑफ ऑनलाइन कोर्सेज। अब इस दिस अमाउंट ऑफ कोड हैज ऑलरेडी प्रिंटेड ऑल ग्राफ्स। अगर हम नीचे जाएं
जैसे ही जीपीयू यूज नहीं करा तो गूगल कह रहा है कि भाई बंद करो मेरा ग्राफिक कार्ड। ऑलराइट, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर इसको ऊपर लेके जाएं कितनी सारी फिगर्स हैं। द नंबर इज ऑफ कोर्स 100, ये 100 है पूरा, ये और ऊपर जाएगा। लेट मी जूम आउट दिस क्योंकि मुझे बहुत मुश्किल हो रही है इसको ऊपर जाने में। ओके, सो दीज आर 100 डिफरेंट डिसीजन ट्रीज, 100 डिफरेंट डिसीजन ट्रीज इसने प्रिंट करी है, 100 डिफरेंट डिसीजन ट्रीज, तभी दैट इज वाई इट टेक सम टाइम। अब 100 डिफरेंट डिसीजन ट्रीज का मतलब क्या है कि उसने हर वैल्यू को हिसाब से डिफरेंट एस्टिमेटर्स बिल्ड किए हैं, और हमने वो सारे के सारे मॉडल्स, जिस तरीके से मॉडल ने अपने पास वैल्यू स्टोर करी है, जिस तरीके से मॉडल काम करेगा इन फ्यूचर रेफरेंस, वो सब हमने यहाँ पे डेवलप कर लिया है। मॉडल को हम फ्यूचर में यूज़ कैसे करेंगे वो तो हम प्रोडक्शन में जाके पढ़ेंगे, अभी तो खैर नहीं, बट इट्स अ वेरी ह्यूज अमाउंट ऑफ नंबर, सबको प्रिंट नहीं करना चाहिए था। अब इससे क्या हो रहा है कि मैं मेरी नोटबुक अटक गई उल्टा। ऑलराइट, ये नोटबुक कम से कम भी 10 MB की तो बनी रही होगी जितनी से फिगर प्रिंट करी है। ऑलराइट, सो नाउ वी जस्ट परफॉर्म अ सिंपल प्रिडिक्शन, लेकिन इस प्रिडिक्शन से हम ये एनालाइज नहीं कर सकते कि हमारी जो वैल्यू आ रही है वो ज़्यादा सूटेबल आ रही है नहीं आ रही, तो हम डायरेक्ट विजुलाइज ही कर लेंगे। यहाँ पे हम पहले मीन स्क्वेयर एरर परफॉर्म कर लें। मैंने ये मीन स्क्वेयर एरर मैथ की लाइब्रेरी ओपन इंपोर्ट नहीं की हुई, तो मैंने नीचे ले ली। सिंपली वी आर पासिंग हियर वाई टेस्ट एंड लेट मी जूम इन एज पर आवर सजेशन। वाई टेस्ट, और यहाँ पे हम मॉडल आर एफ डॉट प्रेडिक्ट के अंदर हम एक्स टेस्ट पास कर रहे हैं। तो अच्छा, बहुत सारे लोग इस सवाल मुझसे कल कर रहे थे दैट वाई वी आर नॉट पासिंग हेयर स्क्वायर ब्रैकेट्स व्हेन वी आर पासिंग हेयर स्क्वायर ब्रैकेट्स। उसकी रीज़न ये कि यहाँ पे हम सिंपल एक नंबर पास कर रहे थे, तभी हमें इसको टू डायमेंशनल एरे में पास करना था, लेकिन ये ऑलरेडी एक्स टेस्ट हमारे पास एरे में कन्वर्ट हुआ हुआ था। अगर हम इसको स्क्वायर ब्रैकेट में पास करेंगे सो इट विल जनरेट एन एरर एंड इट विल लुक लाइक दिस, found array with 4 dimension 4 estimator expected less than 2. That is why we just removed this. और हम यहाँ पे इसको यूज नहीं कर रहे। कल पता नहीं किसने सवाल किया था, I don't remember, but now I'm giving an answer. I have already given that on the score as well. So rerun this. Okay, अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारे पास r square value क्या आ रही है, 0.92, जबकि हमारे पास decision tree में क्या value आ रही थी, let him see it again, 0.95, which is like our accuracy. तो अगर अब यहाँ पर हम देखें तो it's simply like to say कि यहाँ पे हमारे पास means for error कम है इधर, लेकिन यहाँ पे हमारे नहीं, means for error बहुत ज़्यादा है, means for error यहाँ पे बहुत कम है, it's like 21,000 and here we are having 141. तो डिसीजन ट्री के अंदर हमारे पास मीन स्क्वायर एरर तो बहुत ज़्यादा था, लेकिन रैंडम फॉरेस्ट में हमारे पास मीन स्क्वायर एरर बहुत कम है, लेकिन बट सम हाउ दे आर ऑलमोस्ट परफॉर्मिंग एट द सेम स्केल। अब कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो विजुलाइजेशन के वक्त ही मालूम होगा हमको, जब हम विजुलाइजेशन कर रहे होंगे। ऑलराइट, सो हेयर वी हैव सीन हेयर के रैंडम फॉरेस्ट ऊपर तक नहीं जा पा रहा, वो इससे आगे निकल गया, दैट इज वाई वी आर हैविंग लेस अमाउंट ऑफ एक्यूरेसी देन द प्रीवियस वन। यहाँ पे मीन्स का डाटा हमारे पास कम इसलिए आ रहा है कि उसने जो जो वैल्यूज प्रिडिक्ट करी है ना वो बिल्कुल एक्यूरेट पॉइंट पे जा रही हैं, जबकि डिसेंट ट्री के अंदर एक दो वैल्यूज मेरे ख्याल से छुट रही थी हल्की हल्की, दैट इज वाई मीन्स का डाटा एक्चुअली इंक्रीज। लेकिन हमारे पास आर स्क्वायर की वैल्यू कम इसलिए आ रही क्योंकि एक्यूरेसी इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं रही, द लास्ट वैल्यू एक्चुअली लेफ्ट वो पूरी तक नहीं ले जा सका, बिकॉज रैंडम फॉरेस्ट इज यूजली यूज फॉर मल्टीपल और ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा सेट और व्हेन वी आर यूजिंग मल्टीपल फीचर्स। तो अब छोटे डेटा सेट के अंदर डिसीजन ट्री बहुत ज़्यादा अच्छा आउट परफॉर्म कर गया रैंडम फॉरेस्ट से, बट इन द रियल वर्ल्ड केस व्हेन यू आर यूजिंग अ ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा डिसीजन ट्री विल ड्राई इन अ मोमेंट, देन यू हैव टू यूज रैंडम फॉरेस्ट इन एवरी सिनेरियो। ऑलराइट, सो नाउ वी हैव एंडेड आवर सेकंड रेगरेशन एज वेल। इफ यू हैवंट रजिस्टर्ड फॉर द वर्कशॉप यू स्टिल हैव 3 minutes, you can register it because attendance is very essential for us to know. Okay, all right, if you are having any questions so please share with me. Sir, if can you please check for day 2 PDF, sir day 2 mein to koi PDF hi nahi hai,
डे टू के अंदर तो एक पाइथन की नोटबुक है और वो डॉलर थोड़ी होगी ऐसे। आप चाहें तो पूरी की पूरी रिपोजिटरी यहाँ से जाके, जैसे मैंने पहले ही बताया कि डाउनलोड से अगर डाउनलोड कर सकते हैं तो पूरी की पूरी रिपोजिटरी डाउनलोड कर लेगा, लेकिन जो कोड होता है वो गिटहब अलाउ नहीं करता आपको डाउनलोड करने के लिए। कोड जैसे यहाँ पे कोड है तो ये आपको खोल के खुद ही ट्राई करना होगा कोलैब के अंदर या जुपिटर नोटबुक के अंदर या जो भी नोटबुक, एज़्योर नोटबुक या कोई भी आईडीई आप यूज़ कर रहे हैं उसके अंदर आपको ये पता नहीं क्यों नहीं लोड हो रहा। ये गिटहब के अंदर आजकल बड़े बग्स आए हुए हैं, यूजली लोड हो जाता है, अच्छी वाली वर्कशॉप परफॉर्म हो रही होगी वो लोड नहीं हो रहा। अगर आपके पास इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है कि डेटा सेट लोड नहीं हो रहा, सो डोंट वरी, समटाइम्स ये हो रहा होता है इशू, लेकिन बाद में इशू नहीं होगा। और अगर फिर भी इशू सस्टेन रहा तो मैं देख लूँगा, मैं आप लोगों को अलग से ये जिप फाइल शेयर कर दूंगा ईमेल्स पे या व्हाट्सएप या डिस्कॉर्ड पे, डायरेक्ट ये जिप फाइल उठाऊंगा। और अब जैसे ये लोड हो गया, सारी लोड हो जाती है लेकिन कभी कभी पता नहीं क्यों गिटहब में बग आ रहा होता है। सो इन दैट टाइप ऑफ सिनेरियोस डोंट वरी, जस्ट वेट, इट विल गेट रिजॉल्व सून आफ्टर। ऑलराइट, एनी क्वेश्चंस, एनी सॉर्ट ऑफ क्वेश्चंस? या मोहम्मद अली हैज गिवन अ वेरी बेस्ट सजेशन दैट इफ यू आर हैविंग अ डाटा इन टाइम सीरीज देन वी शुड नेवर शफल द डाटा। अभी हमारे पास वैसे टाइम सीरीज डाटा नहीं है, लेकिन यूजुअली यही होता है कि टाइम सीरीज के अंदर हमारे पास डाटा सेट अकॉर्डिंग टू टाइम जनरेट हुआ हुआ होता है, तो उसको तो वापस शफल नहीं करना होता अनटिल अनलेस वी आर नॉट गिविंग टाइम इन द फ्यूचर इटसेल्फ। और मोर इम्पोर्टेंट थिंग, टाइम सीरीज भी आप लोगों को सिखाई जाएगी आफ्टर 20 वर्कशॉप आई गेस, तो वो भी है इस आउटलाइन के अंदर, तो वो एक अनदर फन होगा। वो फिर एक दोबारा से प्री प्रोसेसिंग आ जाएगी और वो हार्ड होगा थोड़ा सा, तो तब तक अपने आप को गियर अप कर ले, इंशाल्लाह इट विल बी अ ग्रेट फन। एनी फर्दर क्वेश्चन? ओके, सो सम पीपल आर सेइंग टू मी प्लीज अपलोड मल्टीपल इंटीग्रेशन, सो आई एम वेरी सॉरी, आई एम वेरी वेरी सॉरी, आई वॉज नॉट एबल टू बी एक्टिव इन लास्ट 2 डेज। लास्ट 2 डेज में बहुत इनएक्टिव रहा हूँ ड्यू टू सम प्रॉब्लम्स। नाउ आई विल अपलोड दैट कोड फॉर मल्टीपल इंटीग्रेशन ऑन डिस्कॉर्ड एंड व्हाट्सएप ग्रुप एज वेल, सो डोंट वरी अबाउट दैट। एनी फर्दर क्वेश्चन? सो इफ नॉट, सो आई एंड दिस क्लास राइट हियर। टुडे, सो टुडे वी आर जस्ट गिव सेइंग बाय टू अवर डिग्रेशन एंड वील स्टार्ट क्लासिफिकेशन बाय टमोरो। एंड क्लासिफिकेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन इंडस्ट्री, इट प्लेज अ वेरी ह्यूज रोल इन द मार्केट। और कल हम नेक्स्ट लेवल मशीन लर्निंग को स्टेप कर जाएंगे, वी आर मूविंग फर्दर इन अ स्टेप्स। सो इफ यू गाइज आर नॉट हैविंग एनी फर्दर क्वेश्चन, सो आई मे लीव, जस्ट वेटिंग हेयर फॉर 10 or 20 seconds मोर, देन आई विल जस्ट एंड द session. So now people saying that no, there are no further questions. All right. Allah Hafiz. Bye bye.